हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एमएस न्यूज़। आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत अहम खबर से आगाह करेंगे। अहम खबर यह है कि पंजाब के मुख्तलिफ अजला में 7 अगस्त तक मानसून बारिशों की पेशगोई सामने आ गई। डीएमए की जानिब से कहा गया है कि पंजाब के तमाम बड़े दरियाओं के बेलाई इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश का इम्कान है। तर्जमान सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने बताया कि सूबे के तमाम दरियाओं में सैलाब की सूरत हाल बरकरार है। दरिया रावी में सिंधानी के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है, जहाँ पानी की आमद 52,040 क्यूसेक और अखराज 36,840 है। तर्जमान ने मजीद बताया कि सतलुज में सुलेमान की इस्लाम के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है, जबकि पानी की सतह में इजाफा हो रहा है। सलमान की के मकान पर पानी की आमद 76,035 क्यूसेक और अखराज 62,877 है। दरिया चहलम में पानी का बहाव नॉर्मल है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे प्रेस बेल आइकन के साथ। थैंक यू।